अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। बहरिया टाउन के अंदर 250 स्क्वायर यार्ड के प्लॉट्स और उसके ऊपर कंस्ट्रक्शन की आजकल बहुत ज़्यादा क्यूरी है। प्रीसेंट 1 के बाद जो सबसे अच्छा और सबसे कम बजट में प्रीसेंट आता है, और सबसे बड़ी बात यह है कि वो आता भी जना एवेन्यू के ऊपर है। जना एवेन्यू को फेस करता है, ग्रैंड मास्क उसके बिल्कुल सामने, दूसरी तरफ उसका पैराडाइज का गेट बनता है। मैं प्रीसेंट 16 की बात कर रहा हूँ। इस वक्त ऑन ग्राउंड और लीगल प्रीसेंट है और पोजेसन भी हो चुकी है। वहाँ पे आप देख सकते हैं इस वीडियो में काफ़ी सारे विला अंडर कंस्ट्रक्शन है, कुछ के स्ट्रक्चर भी कंप्लीट हो चुके हैं और बहुत सारी ड्राइंग अप्रूवल के फेज़ में हैं। इसकी जो एंड यूज़र यहाँ पे विला बनाने के लिए प्लान आउट कर रहे हैं। सलाम एस्टेट में भी 2 कॉन्ट्रैक्ट कंस्ट्रक्शन के लिए पकड़े हुए और इंशाल्लाह जल्दी सलाम एस्टेट भी वहाँ पे इन पे काम कर रहा होगा। इस वक्त जो क्यूरी है कस्टमर की, बहरिया टाउन के जो बने हुए विलाज या अपार्टमेंट्स थे उनकी जो प्राइसेस राइज अप हुई हैं, और सेकेंडली ये कि जो लोगों की अकोमोडेशन की एक अपनी रिक्वायरमेंट है, उसकी वजह से विला की कंस्ट्रक्शन की बहुत ज़्यादा इस वक्त डिमांड है मार्केट में। प्रीसेंट 1 चूँकि बहुत कॉस्टली भी है और काफ़ी हद तक वहाँ पे सैचुरेशन भी हो चुकी है। उसके बाद जो नंबर आता है एक रीज़नेबल प्राइस में और अपनी मर्ज़ी की अकोमोडेशन और रीज़नेबल बजट में कंस्ट्रक्शन, तो प्रीसेंट 16 का नंबर ही आता है। इसके पैरेलल प्रीसेंट 6 और 8 भी है, डेफिनेटली है, लेकिन उनका लोकेशन जो है वो जना से हट के थोड़ी सी। ये वो प्रीसेंट है, वैध प्रीसेंट है प्रीसेंट 1 के बाद मेन गेट से कुछ 6 से 7 किलोमीटर के डिस्टेंस पे यहाँ पे आप बहुत ही सेफली कोई 55 लाख से 75-80 लाख तक एक बड़ा अच्छा रीज़नेबल प्लॉट लेके उसको विला बना सकते हैं। और मज़ेदार बात ये कि ये वो लोकेशन है जहाँ पे आप अभी विला बना के आप यहाँ पे मूव हो सकते हैं, शिफ्ट हो सकते हैं। बेसिक सारी फैसिलिटीज़ यहाँ पे ऑलरेडी मौजूद है। हम कोशिश कर रहे हैं कि इस पूरे प्रीसेंट की आपको विज़िट कराया जाए, हर स्ट्रीट हर एरिया आपको दिखाया जाए। फिर भी अगर आपकी प्रीसेंट 16 से रिलेटेड, यहाँ के प्लॉट से रिलेटेड, यहाँ की पोजीशन के हवाले से, ऑन ग्राउंड एक्टिविटीज़ के हवाले से, कंस्ट्रक्शन के हवाले से किसी किस्म की क्यूरीज़ हैं, तो आप प्लीज़ सलाम स्टेट की टीम के साथ राब्ते में रहिएगा। थैंक यू सो मच।